हरे कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग कफ प्रकृति के बारे में जानेंगे, उसके शारीरिक और मानसिक लक्षणों के बारे में। तो पिछले वीडियोस में मैंने आप लोगों को वात और पित्त प्रकृति के बारे में बताया था। आज की वीडियो में कफ प्रकृति के बारे में जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और जानते हैं कफ प्रकृति के बारे में। दोस्तों, हम लोग कफ प्रकृति के बारे में शारीरिक लक्षणों के ऊपर पहले चर्चा करते हैं। जो कफ प्रकृति के शारीरिक लक्षण हैं उनमें से प्रमुख होता है कि यह जो लोग होते हैं वो बहुत मोटे होते हैं और जो इनकी शरीर है वो बहुत ही बड़ा होता है, जैसे कि उनकी छाती, हाथ पैर और जो उनकी आईज है स्पेशली वो बहुत बड़ी बड़ी होती है। और जो ये शरीर है लाइन भूल गई क्या। दोस्तों, हम लोग कफ प्रकृति के शारीरिक लक्षणों के ऊपर पहले चर्चा करते हैं। जो कफ प्रकृति के लोग होते हैं उनके शारीरिक उनके शारीरिक जो लक्षण है उनमें से प्रमुख है उनका शरीर बलवान होता है। शरीर का जो आकार है वह बहुत बड़ा होता है, जैसे कि उनके हाथ पैर, आंखें, उनकी छाती, ये सब चीजें उनकी बड़ी होंगी। और इसके साथ साथ ही उनका आपने देखा होगा हष्ट पुष्ट, जैसे हम लोग किसी को कह सकते हैं कि वो बहुत ही हट्टा खट्टा है, तो वो कफ प्रकृति का उसको एक रिप्रेजेंट करता है। इसके साथ ही कफ प्रकृति के लोग जो होते हैं वो बहुत सुंदर होते हैं, गोरे होते हैं। हमने पित्त प्रकृति के लोगों को भी देखा था कि वो भी गोरे होते हैं, लेकिन उनके शारीरिक लक्षणों में एक चीज होती है कि उनका जो वर्ण है वो कपिल वर्ण है, जैसे कि उनका शरीर गोरे होने के साथ साथ पीला और लालिमा लिए होता है। लेकिन कफ प्रकृति में यह सिर्फ गोरे होते हैं। और इसके साथ साथ यह जो लोग होते हैं इनके चिकनाहट बड़ी होती है स्किन के अंदर, क्योंकि इनकी स्किन में बहुत ज्यादा शरीर में स्निग्धता होती है, जिसकी वजह से चिकनाहट इनके स्किन पर हम लोग देख सकते हैं। आप अगर इनकी त्वचा को टच कर कर देखेंगे, इनकी स्किन को टच करेंगे, तो इनकी जो स्किन है उसका स्पर्श हमेशा ठंडा होता है। पित्त प्रकृति की जो स्किन होती है उसका जो त्वचा का स्पर्श है, कोई भी उसे स्पर्श करेगा तो जो उनकी त्वचा है वह हमेशा गर्म रहती है। जो कफ प्रकृति के लोग होते हैं उनका आपने हमेशा नोटिस किया होगा, जो बाल होते हैं वह काले होते हैं और उनके जो बाल होते हैं वो बहुत चमक लिए होते हैं। कभी उनके बाल जल्दी जल्दी टूटते नहीं है। जैसे वात और पित्त प्रकृति में बाल जो होते हैं वह बहुत कमजोर होते हैं, किसी में रूखे होते हैं, तो पित्त प्रकृति में कमजोर होते हैं, पतले होते हैं लेकिन शाइनी होते हैं। लेकिन कफ प्रकृति में शाइनी भी होते हैं, मोटे होते हैं और काले घने बाल होते हैं। तो ये एक कफ प्रकृति के बारे में बहुत ही अच्छा लक्षण है। इसके साथ साथ जो इनकी स्किन है उसके ऊपर झुर्रियां भी बहुत कम जल्दी पड़ती है, मतलब बहुत लेट इनके स्किन पर झुर्रियां आती है। तो इनका बुढ़ापा इनकी स्किन के वजह से मतलब बहुत कम जल्दी दिखता है और इनकी स्किन हमेशा ग्लो करती रहती है, शाइनी होती है। कफ प्रकृति के लोगों को सर्दी हमेशा बर्दाश्त नहीं होती है, क्योंकि उन्हें बहुत जल्दी ठंड लगने लग जाती है, क्योंकि उनके शरीर में ऑलरेडी शीतलता है, कफ है। तो कफ का जो स्वभाव है वह शीतलता है, तो शीतलता ऑलरेडी उनके शरीर में है, तो उनको सर्दी बहुत जल्दी लगती है। लेकिन वो गर्मी बर्दाश्त कर सकते हैं, सर्दी उनसे बर्दाश्त नहीं होती है। इनके बालों के बारे में हमने जान लिया कि इनके बाल बहुत खूबसूरत होते हैं, इनकी स्किन भी बहुत खूबसूरत होती है, शरीर का आकार भी बड़ा होता है और जो इनकी आंखें होती है वो बहुत सुंदर होती है, गहरी होती है और इनकी आंखें बड़ी बड़ी होती है, सफेद रंग लिए हुए। जो कफ प्रकृति के लोगों की त्वचा है वो बहुत सॉफ्ट होती है, ऑयली होती है। और इसके साथ साथ इनकी जो व्यायाम करने की क्षमता है वह पित्त प्रकृति और वात प्रकृति से ज्यादा होती है, क्योंकि अगर ये कफ प्रकृति के लोग एक्सरसाइज करते हैं, किसी भी तरह का व्यायाम करते हैं, तो ये जल्दी नहीं थकते हैं, इनमें स्टेमिना काफी ज्यादा होता है। लेकिन साथ के साथ ये जो लोग होते हैं वो आलसी भी होते हैं, इन्हें सोना बहुत ज्यादा पसंद। कफ प्रकृति में जो आवाज है वह बहुत मिठास लिए होती है, मधुर होती है, लेकिन साथ के साथ इनकी जो आवाज है उनमें एक भारीपन होता है, जिससे इनकी आवाज की वजह से इनकी एक अलग पर्सनैलिटी होती है। जो कफ प्रकृति होती है उन्हें पसीना बहुत कम आता है, उन्हें भूख प्यास भी बहुत कम लगती है। जो कफ प्रकृति होती है इनकी जो अग्नि होती है, जिसे पाचन किया जाता है, जिससे हमारे शरीर में डाइजेस्टिव फायर कहते हैं, वह भी बहुत मंद होती है। मंद अग्नि होने की वजह से इनको भूख प्यास बहुत कम लगती है, क्योंकि हमने जाना था 3 प्रकार की अग्नि होती थी, विषम अग्नि, तीक्ष्ण अग्नि और मंद अग्नि। तो जो कफ प्रकृति है उसमें मंद अग्नि होने की वजह से इन्हें भूख प्यास कम लगेगी। अगर किसी आपने देखा होगा आपके घर में कोई छोटा बच्चा होगा, अगर वो खाना खा लेता है एक बार उसको
बहुत लंबे टाइम तक भूख नहीं लगती है, उसका रीज़न सिर्फ यही होता है, या फिर थोड़ा पानी पी लेता होगा और पूरे दिन भर में पानी नहीं पीता होगा, तो वो एक कफ प्रकृति होती है जिसकी वजह से बच्चों में ये चीज़ हमें कॉमन दिखती है, या किसी भी बड़े बच्चे में या बड़े बड़े बूढ़े किसी की भी जो प्रकृति है वो कफ होगी तो उनमें ये लक्षण जरूर देखने को मिलेंगे। आचार्य चरक सुश्रुत संहिता में कहते हैं कि कफ प्रकृति के जो लोग हैं वह अति वीर्यवान, अति मैथुन, अति संतान वाले होते हैं। इनकी जो धन संपदा है वह भी बहुत अधिक होती है, इनके पास ये बहुत अधिक धनवान देखे जा सकते हैं, और इसके साथ साथ इनका जो उम्र है वह भी बहुत लंबी होती है। ये सब तो हुई इनके शारीरिक लक्षणों की बात, तो चलिए अब इनके मानसिक लक्षणों के ऊपर बात करते हैं। कफ प्रकृति के लोग शांत, स्थिर, मन में संयम लिए हुए और स्ट्रॉन्ग माइंड वाले होते हैं। इसके साथ साथ कफ प्रकृति का एक गुण होता है मंदता। इनमें मंदता बहुत ज्यादा होती है कि हर चीज में यह मंद होते हैं, इनकी क्रियाएं बहुत मंद होती है, जैसे चलना, बोलना, फिरना, खाना, पीना, उठना, ये सब जो क्रियाएं हैं वह बहुत मंद होती है, क्योंकि ये कफ प्रकृति का मुख्य गुण है। इनकी मंदता के गुण से अगर इन्हें आप कोई बात समझा रहे हैं तो हो सकता है कि इन्हें बहुत देर से समझ आए, लेकिन इन्हें समझ देर से आने की, जितनी देर से ये बात समझते हैं उतनी ही देर तक इन्हें वह बात याद रहती है और बहुत लंबे समय तक वह बात भी अपने दिमाग में रखते हैं, और इनकी जो मेमोरी पावर है वो बहुत ज़्यादा होती है। ये बहुत पुरानी, जैसे अगर किसी से लड़ाई हो गई है तो बहुत पुराना झगड़ा भी, वैसे तो ये लोग झगड़ा नहीं करते हैं क्योंकि इनमें गुस्सा, चिड़चिड़ापन ये सब नहीं होती है, लेकिन अगर किसी से लड़ाई हो भी जाती है तो 15-20 साल तक वह जो बात है वह ये याद रखते हैं और मौका आने पर उसे वह बात ज़रूर कहते हैं। इनका एक नेचर होता है दूसरों की हेल्प करना, और इनका सोशल सर्कल जो होता है वह बहुत ज़्यादा होता है, फ्रेंड सर्कल बहुत ज़्यादा होता है, फ्रेंड्स बहुत होते हैं, और हर से जो रिलेशनशिप है बहुत अच्छा सा मेंटेन करके रखते हैं। यह कोई बात अगर मन में सोच लेते हैं तो उसे दृढ़ संकल्प के साथ पूरा करते हैं। अगर इन्होंने किसी काम की स्टार्टिंग की है तो उसका एंड भी है इतने ही जोश के साथ करेंगे, और वे तब तक हार नहीं मानते जब तक वह काम पूरा नहीं हो जाता। बहुत ही परिश्रमी होते हैं। इनका जो हार्ट है वो बहुत सॉफ्ट होता है, कोई भी बात होती है बहुत सॉफ्ट हार्टेड होते हैं ये लोग, हृदय बहुत कोमल होता है। इस प्रतिकूल परिस्थितियों में भी यह लोग जल्दी से घबराते नहीं हैं, निडर होकर उस परिस्थिति का सामना करते हैं। यह बहुत ज़्यादा लालची नहीं होते हैं, जैसे हर चीज़ को प्रलोभन या लोभ बहुत ज़्यादा नहीं होता है किसी भी चीज़ का, और इसके साथ यह लोग सफाई पसंदीदा होते हैं, इनको सफाई रखना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। आई होप दोस्तों आपको मेरी जो कफ प्रकृति के बारे में, ये जो शारीरिक और मानसिक लक्षणों के बारे में मैंने आप लोगों को बताया वो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को मेरी वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए हरे कृष्णा।